बदलते मौसम में गले में चुभन और नाक से पानी आ रहा तो समझ जाइए सर्दी जुकाम दस्तक दे रहा है। लेकिन घबराइए नहीं, दवा लेने से पहले आजमाएं ये आसान घरेलू उपाय। 1 चम्मच अदरक के रस में थोड़ा शहद मिलाकर दिन में 2 से 3 बार लें। गले की सूजन और खांसी में राहत मिलेगी। गुनगुने नमक पानी से गरारे करें और भाप लें, इससे बंद नाक खुलेगी और कफ भी बाहर निकलेगा। तुलसी, काली मिर्च और दालचीनी का काढ़ा रोज सुबह शाम पिएं, इससे इम्यूनिटी बढ़ाने में मदद मिलेगी। और सबसे जरूरी, गुनगुना पानी और सूप पीते रहें, ये शरीर को हाइड्रेट रखेगा। और 3 दिन से ज्यादा तक परेशानी रहे तो डॉक्टर से सलाह जरूर लें।